जो लोग खराटे लेते हैं उनमें स्ट्रोक होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं? खराटे लेना पहले हम समझे कि क्या होता है, जिसको ज़्यादातर हम समझते हैं कि ये नाक की किसी प्रॉब्लम से, हमारे तालू या उसकी प्रॉब्लम से रिलेटेड है, हमारी ब्रीदिंग, नोज़, माउथ की प्रॉब्लम होगी शायद, ऐसा हमें लगता है। लेकिन ये लार्जली रेस्पिरेटरी सिस्टम और हमारे ब्रेन में जो स्लीप का मैकेनिज्म होता है, स्लीप का जो पैटर्न होता है, उसके सिंक्रोनाइजेशन से लिंक्ड होता है। तो ये जो खराटे लेने की प्रवृत्ति होती है जिन लोगों में, उसमें स्ट्रोक एक ऐसा माना जाता है। इसमें बहुत सारी क्रॉनिक डिजीज़ हैं, केवल स्ट्रोक तो एक एंड डैमेज का इंडिकेटर होता है कि ब्रेन में आपको स्ट्रोक हो, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी परेशानियाँ, वज़न का बढ़ना, दिन में नींद आना, आलस रहना, थकान में रहना, ये सब स्नोरिंग के सिम्टम्स होते हैं जो लोगों को महसूस होते हैं।